सो वेलकम बैक. जैसे मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बोला था, आज हम लोग स्टार्ट करेंगे द कंपाउंड दैट इज हाइड्राइड ऑफ बोरॉन विच इज नोन एज डाइबोरेन. डाइबोरेन विच इज बेसिकली B2H6, इट इज अ डाइमर ऑफ BH3. अगर आप इसके प्रिपरेशन मेथड्स को कंसीडर करो, देयर आर सम मेथड्स बाय विच इट कैन बी प्रिपेयर्ड. फर्स्ट मेथड इज by reduction of boron trifluoride ethrate. Ethrate means the complex of BF3 with diethyl ether, जिसे हम represent कर सकते थे as BF3 ET2O. ET यहाँ पर रिप्रेजेंट करता है C2H5 ग्रुप को. सो इट इज डाइथाइल ईथर एंड व्हेन इट इज रिड्यूस्ड बाय द रिड्यूसिंग एजेंट लाइक लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड देन जो आपको प्रोडक्ट मिलता है, द प्रोडक्ट इज डाइबोरेन प्लस lithium fluoride and aluminium fluoride. ठीक है, so these are the products obtained here to give you the product that is, and of course जो diethyl ether है वो आपको as it is वापस मिल जाता है. so in this way it is obtained by reduction of boron trifluoride ethrate. अनदर मैथड जो यूज किया जाता है फॉर लैब प्रिपरेशन, इन लेबोरेटरी इट इज प्रिपेयर्ड बाय द रिएक्शन ऑफ सोडियम बोरोहाइड्राइड एंड आयोडीन. एंड द प्रोडक्ट ऑब्टेंड हियर इज डाइबोरेन प्लस सोडियम आयोडाइड प्लस हाइड्रोजन, राइट. एंड अगर आप इसके इंडस्ट्रियल प्रिपरेशन की बात करें तो इंडस्ट्रियली इट इज प्रिपेयर्ड बाय द रिएक्शन ऑफ बोरॉन ट्राइफ्लोराइड विथ सोडियम हाइड्राइड, राइट. एंड रिएक्शन टेक्स प्लेस एट हाई टेम्परेचर एंड प्रेशर. सो इट इज द रिडक्शन ऑफ बोरॉन ट्राइफ्लोराइड. और सो इन लेबोरेटरी, सॉरी इन इंडस्ट्री, मैंने आपको जैसे बोला इट इज प्रिपेयर्ड बाय द रिडक्शन ऑफ बोरॉन ट्राइफ्लोराइड एंड सोडियम बोरोहाइड्राइड, और बेटर यू कैन टेक सोडियम हाइड्राइड एट हाई टेम्परेचर of around 690 Kelvin. So your product is diborane along with sodium fluoride. So these are some preparation methods for diborane. अगर आप इसके properties की को consider करें तो सबसे पहले बात, it is highly toxic gas. And another important feature is it is unstable at high temperature. अगर हम इसको high temperature पर heat करते हैं then it undergoes decomposition to form various kinds of hydrides of boron. You get a mixture of various types of hydrides, right? And अनदर इम्पॉर्टेंट प्रॉपर्टी इज कम्बशन, क्योंकि जैसे आपने कहा था कि इसको हम बोरेन नाम ही देते हैं ऑन द बेसिस ऑफ सिमिलैरिटी विद एल्केन. तो जैसे एल्केन्स अंडरगो कम्बशन एंड देयर कम्बशन इज हाईली एक्सोथर्मिक इन नेचर, इसी तरह से दिस डाइबोरेन ऑल्सो अंडरगोज combustion and this combustion is also highly exothermic.
and in that case the product is boron trioxide or boric anhydride along with water plus large amount of heat is evolved, right? Another property which you observe here is the hydrolysis. Diborane undergoes hydrolysis to form the boric acid along with evolution of hydrogen gas. And in this process, hydrogen gas is evolved. And it undergoes a very important reaction with ammonia. It reacts with ammonia at high temperature to form the compound borazine. It is a compound known as borazine. Agar aap iska structure observe kare, to the structure is very similar to that of benzene. Isliye isko hum aur kya naam dete hain? This borazine is also known as inorganic benzene. Sirf fark itna hai ki benzene ring ke jo pi electrons hain, वो पूरी तरह से डीलोकलाइज्ड होते हैं टू शो यू द फिनोमेना ऑफ रेजोनेंस, लेकिन इस तरह का कंप्लीट डीलोकलाइजेशन हमें बोरेन जो बोराजीन है बोराजीन के केस में नहीं मिलता. सो इफ यू ऑब्जर्व द स्ट्रक्चर ऑफ बोराजीन और इनऑर्गेनिक बेंजीन, there are alternate boron and nitrogen atoms. That is the structure of borazine or inorganic benzene, where every nitrogen is having lone pair of electron, and these lone pair electron undergo delocalization . So you can see ke this borazine where nitrogen ke paas lone pair of electrons hai aur ye lone pair electrons aasani se delocalize ho jate hain, and that's why the borazine is also commonly known as inorganic benzene, right? Another property if you observe in case of diborane is its reaction with metal hydrides to form complex compounds. For example, diborane reacts with metal hydride like sodium hydride to form the complex that is known as sodium borohydride. Similarly, it also undergoes reaction with lithium hydride also to form lithium borohydride.
And both sodium borohydride and lithium borohydride are the good reducing agent जिनको हम labs में use करते हैं for reduction of various organic compounds. ठीक है. Another property जो आप इनके observe कर सकते हैं that is reaction with alkalis. तो here diborane reacts with the alkali like potassium hydroxide in aqueous solution and jo product yahan par aapko milta hai that is potassium metaborate along with evolution of hydrogen. So in that case there is evolution of hydrogen along with formation of potassium metaborate. And another जो इसके property है that is reaction with halogens. तो if you observe the reaction of diborane with halogen and the reaction occurs at 298 Kelvin and reaction is quite exothermic or you can say it is explosive in nature. एंड अब जो आपको यहाँ पे प्रोडक्ट मिलता है दैट इज B2H5Cl जिसको हम नाम देते हैं क्लोरो डाइबोरेन. और इस केस में आपको बाय प्रोडक्ट जो मिल गया दैट बाय प्रोडक्ट इज हाइड्रोक्लोरिक एसिड और हाइड्रोजन क्लोराइड. राइट. तो ये हुई कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज ऑफ डाइबोरेन. यूजेस अगर हम डाइबोरेन के देखें तो आपने देखा कि इसको यूज करते हैं हम फॉर प्रिपरेशन ऑफ नंबर ऑफ इम्पॉर्टेंट रिड्यूसिंग एजेंट्स लाइक सोडियम बोरोहाइड्राइड एंड लिथियम बोरोहाइड्राइड जिनको यूज किया जाता है इन रिडक्शन ऑफ वेरियस ऑर्गेनिक कंपाउंड. सो दीज आर गुड रिड्यूसिंग एजेंट्स यूज इन लैबोरेटरीज. अदर देन दैट आपने देखा कि कंबेशन ऑफ डाइबोरेन इज हाईली एक्सोथर्मिक इसलिए इसको यूज किया जाता है एज अ फ्यूल फॉर सुपरसोनिक प्लेन्स. सुपरसोनिक रॉकेट्स और सुपरसोनिक प्लेन्स में फ्यूल्स की तरह से यूज करते हैं हम इस डाइबोरेन को. सो दैट इज अबाउट द प्रिपरेशन प्रॉपर्टीज एंड यूजेस ऑफ डाइबोरेन. एंड अनदर थिंग विच इज वेरी इंपॉर्टेंट हियर इन केस ऑफ डाइबोरेन इज इट्स स्ट्रक्चर. Structure here is extremely important because of its dimeric structure. Or again, it is having two types of bond here. One is दो जो bonds हैं यहाँ पे जिनको हम बोलते हैं three center two electron bonds. और बाकी के जो चार boron hydrogen bonds हैं these are known as two center two electron bonds. तो इस तरह से there is formation of banana bonds because of the delocalization of electron cloud. तो if you look at the structure of diborane, अगेन स्ट्रक्चर ऑफ डाइबोरेन इज समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट जिससे रिलेटेड आपको बहुत से क्वेश्चंस मिलते हैं फिर चाहे वो आपके स्कूल एग्जामिनेशन की बात हो या कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की बात हो. एज यू नो कि जो बोरॉन हाइड्राइड्स हैं दीज आर इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट कंपाउंड्स. तो इन इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट कंपाउंड्स में आपको पता है कि अपनी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी जैसे आपने बोरॉन हैलाइड्स के केस में देखा था बोरॉन हैलाइड्स अपनी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी ओवरकम करते थे कैसे बाय बैक बॉन्डिंग दैट इज पी पाई बॉन्डिंग. लेकिन यहां पर हाइड्रोजन के पास कोई लोन पेयर इलेक्ट्रॉन नहीं है तो इस केस में पी पाई बॉन्डिंग जैसा तो कोई कंसेप्ट हमारे पास हो नहीं सकता. ठीक. तो अगर आप डाइबोरेन में नेचर ऑफ हाइब्रिडाइजेशन देखें सो इट इज वेरी इंटरेस्टिंग टू सी दैट हियर द हाइब्रिडाइजेशन इन बोरॉन इज sp3 नॉट sp2. वी बी वेरी केयरफुल कि बोरॉन के केस में जो यहां पर हाइब्रिडाइजेशन है वो कैसा है इट इज sp3. सो यू कैन सी बोरॉन sp3 हाइब्रिडाइज्ड
बोरॉन की अगर आप ग्राउंड स्टेट कंसीडर करें तो इन ग्राउंड स्टेट बोरॉन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या हो गया, इट इज 2s2 2p1। लेकिन इसकी ट्राइवेलेंसी को एक्सप्लेन करने के लिए वी कंसीडर द एक्साइटेड स्टेट ऑफ बोरॉन, एंड इन एक्साइटेड स्टेट द कॉन्फ़िगरेशन बिकम्स 1s1 2p2, लाइक दिस। 1s इज हैविंग 1 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन एंड 2p इज हैविंग 2 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। तो यहां पे इन तीनों ऑर्बिटल्स का हाइब्रिडाइजेशन होता है, सो दैट देयर इज sp3 हाइब्रिडाइजेशन। और हर बोरॉन के पास यहां पे 4 sp3 हाइब्रिड ऑर्बिटल्स का फॉर्मेशन होता है। तो अब अगर आप बोरॉन का स्ट्रक्चर देखें तो हेयर एवरी बोरॉन इज हैविंग 4 sp3 हाइब्रिड ऑर्बिटल्स दैट आर टेट्राहेड्रली अरेंज्ड। तो जो दो टर्मिनल sp3 हाइब्रिड ऑर्बिटल्स हैं बोरॉन के, दे अंडरगो नॉर्मल ओवरलैपिंग विथ हाइड्रोजन। आपने देखा था जो 4 sp3 हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बने थे, इनमें से 3 में तो इलेक्ट्रॉन्स थे और एक जो था वो वैकेंट था। तो इन दैट केस व्हाट हैपेंस, जो बोरॉन के दो ऐसे sp3 हाइब्रिड ऑर्बिटल्स हैं जिनमें एक एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, वो हाइड्रोजन के साथ ओवरलैप करके टर्मिनल बॉन्ड्स बनाते हैं, बोरॉन हाइड्रोजन बॉन्ड। अब क्या होता है, एक बोरॉन का हाफ फील्ड sp3 हाइब्रिड ऑर्बिटल, दूसरे बोरॉन का वेकेंट हाइब्रिड ऑर्बिटल और हाइड्रोजन, ये तीनों ऑर्बिटल्स एक साथ ओवरलैप करते हैं। ऐसे यहाँ पे एक बोरॉन का हाफ फील्ड ऑर्बिटल, एक का वेकेंट ऑर्बिटल और हाइड्रोजन, दे अंडरगो ओवरलैपिंग, राइट। तो ये जो टर्मिनल बॉन्ड्स बने यहाँ पे, दीज फोर टर्मिनल बॉन्ड्स, आप ही कह सकते हैं कि इन B2H6 फोर टर्मिनल बोरॉन हाइड्रोजन बॉन्ड्स आर यू कैन से नॉर्मल टू सेंटर टू इलेक्ट्रॉन बॉन्ड्स। और ये बने कैसे हैं, दीज आर फॉर्म्ड बाय ओवरलैपिंग ऑफ हाफ फील्ड sp3 हाइब्रिड ऑर्बिटल ऑफ बोरॉन एंड s ऑर्बिटल ऑफ हाइड्रोजन। तो बोरॉन के केस में जो 4 टर्मिनल कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड्स बने हैं, वो 4 टर्मिनल कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड्स कैसे हैं, वो तो आपको बने हैं बाय द ओवरलैपिंग ऑफ हाफ फील्ड sp3 हाइब्रिड ऑर्बिटल ऑफ बोरॉन एंड वेकेंट s ऑर्बिटल ऑफ हाइड्रोजन, रिजल्टिंग इन फॉर्मेशन ऑफ 2 सेंटर 2 इलेक्ट्रॉन बॉन्ड्स। और जो दूसरे हैं यहां पे, आप कह सकते हैं कि जो ब्रिजिंग बॉन्ड्स आर 3 सेंटर 2 इलेक्ट्रॉन बॉन्ड्स इन्वॉल्विंग ओवरलैपिंग ऑफ हाफ फील्ड sp3 ऑर्बिटल ऑफ 1 बोरॉन प्लस
vacant sp3 orbital of another boron plus s orbital of हाइड्रोजन. तो यहाँ पर एटम्स तो तीन पार्टिसिपेट कर रहे हैं लेकिन इलेक्ट्रॉन्स कितने, इलेक्ट्रॉन्स दो ही हैं, इससे हम इनको नाम देते हैं टू सेंटर टू इलेक्ट्रॉन, सॉरी थ्री सेंटर टू इलेक्ट्रॉन बॉन्ड्स, राइट. तो अब अगर आप इसका स्ट्रक्चर देखें डायबोरेन में, द टू बोरॉन एटम्स इन द सेम प्लेन, ये जो चार टर्मिनल हाइड्रोजन्स हैं जो कि बने हैं बाय टू सेंटर टू इलेक्ट्रॉन बॉन्ड्स, ये सब के सारे एटम्स दे आर इन सेम प्लेन, राइट. और जो ये ब्रिजिंग हाइड्रोजन है दैट इलेक्ट्रॉन क्लाउड इज अबव एंड बिलो द प्लेन इन द शेप ऑफ अ बनाना. ये जो इलेक्ट्रॉन क्लाउड है ये तीन एटम्स के ऊपर सेपरेटेड होता है, डिस्ट्रीब्यूटेड होता है, जिसकी वजह से ये शेप लेता है एक बनाना का, एंड दिस इज नोन एज बनाना बॉन्ड. So, the two boron atoms, उनसे अटैच चार टर्मिनल हाइड्रोजन एटम्स, दे आल इन सेम प्लेन. एक जो थ्री सेंटर टू इलेक्ट्रॉन बॉन्ड है दैट इज अबव द प्लेन, दूसरा थ्री सेंटर टू इलेक्ट्रॉन बॉन्ड इज बिलो द प्लेन, और ऐसे बॉन्ड्स को हम क्या कहते हैं, दीज आर नोन एज बनाना बॉन्ड्स, राइट. सो दैट इज ऑल अबाउट योर ग्रुप 13 एलिमेंट्स. और नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग स्टार्ट करेंगे आपके पी ब्लॉक का नेक्स्ट ग्रुप दैट इज एलिमेंट्स ऑफ ग्रुप 14. गुड बाय टिल देन.